नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच जो कल क्रिकेट मैच हुआ। विराट कोहली ने विराट रूप दिखाते हुए जिस तरह से बल्लेबाजी की और विराट कोहली की वजह से और हार्दिक पांड्या की वजह से भारतीय टीम जीत गई। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये जो अपना पाकिस्तान के प्रशंसक हैं और ये टीवी तोड़ रहे हैं। अब इस वीडियो को शेयर करिए, देखिए किस तरह से गुस्सा निकाल रहे हैं। भारत में दिवाली है, पटाखे फोड़े जा रहे हैं, लेकिन ये पाकिस्तान वाले हमारे पड़ोसी भाई जो है टीवी फोड़ रहे हैं। वीरेंद्र सहवाग ने भी इनके ऊपर ट्वीट करते हुए लिखा है और ये वीडियो वीरेंद्र सहवाग अपने ट्विटर हैंडल से भेजा है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए, सुनिए। television gibi.